दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Redmi 9 मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसका सिम ट्रे निकाल ले। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक ढक्कन खोल ले। तो आपने सिम ट्रे की जगह से इस नाखून या ओपनर वगैरह घुसाना है, तो इस जगह से इसमें रास्ता आसानी से बन जाता है और ये फिर आसानी से खुल जाता है। तो इसके साथ ज़्यादा ज़ोर नहीं देना है क्योंकि ये नाजुक होता है, ये टूट भी सकता है। ये कवर हटाने के बाद इसके नीचे हिस्से वाले जितने भी पेच है वो सारे पेच खोल ले। दोस्तों हमारे इसी कवर में हमारा लाउड स्पीकर होता है। ये पूरा ड्रम सा आता है, तो ये आपको बाज़ार में आसानी से मिल जाता है। अगर इसमें आवाज़ स्लो हो जाती हो तो फिर इसको साफ़ कर दे, अगर सफाई से ना हो तो फिर ये तब्दील कर दे। तो ये आपको बाज़ार से आसानी से मिल जाता है सस्ते दाम में। जितने पैसे आप किसी टेक्नीशियन को दोगे उससे सस्ते में आपको ये मिल जाता है। तो ये आप ख़ुद भी तब्दील कर सकते हो। इसके लिए कुछ काव या हीट गन वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये आसानी से तब्दील हो जाता है। अभी इस पर को दोबारा उस पर वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे क्योंकि अगर आपने बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। तो दोस्तों पेच लगाने के बाद इस पर कवर सीधा रख कर इसको थोड़ा सा ज़ोर दे दे तो ये ख़ुद ब खुद बैठ जाएगा, ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है। बैक कवर लगाने के बाद इसमें सिम ट्रे डाल दे। तो दोस्तों सिम ट्रे अपने सीधा डालना है, उल्टा नहीं डालना है।